लोग लकड़ी का बुरादा फेंक देता है, हमने लकड़ी की बुरादे से सेंटर टेप। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आप लोगों को लकड़ी के बुरादे से टाप बनाना सिखाऊंगा और दिखाऊंगा कि भाई लकड़ी की बुरादे से भी कुछ बन सकता है। ये आप देख सकते हो, मैंने कंडे को बिल्कुल ज़ीरो कर दी। अब ये बुरादा है आपके सामने, जो भी है आपके सामने होगा। ये शर्त है कि आपने बुरादे को हर चीज़ को तोलना है। मिसाल के तौर पे बुरादे को भी तोलना है और एफॉक्सी, राइजन हार्डनर दोनों को आपने तोल के मिक्स करना है। आप इस तरह नहीं कर सकते कि बग़ैर हिसाब किताब के। तो हर चीज़ को आपने अपने हिसाब से तोलना है। तो ये देख सकते हैं आप, मैंने बुरादे को भी जो बड़े बड़े पीस है ना लकड़ी का, वो मैं निकाल रहा हूँ उससे। तो आप लोगों ने बिल्कुल साफ़ सुथरा बुरादा करना है, ठीक है। और ये बिल्कुल ऐसे आएगा इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ कि मैं इससे कोई चीज़ नहीं छुपाऊंगा, बिल्कुल आप लोगों के सामने होगा जो भी होगा। आप देख सकते हैं मैंने बुरादा 2 किलो तकरीबन 10 ग्राम 2 किलो 10 ग्राम बुरादा मैंने तोल लिया। अब बारी है हार्डनर का। तो ये लकड़ी वाला हार्डनर है जो एपॉक्सी, राइजन आर्ट और हार्डनर दोनों मिक्स करना होता है ना। तो ये मैंने कंडे को बिल्कुल ज़ीरो कर दी। अब बारी है हार्डनर का। तो अब मैं डाल रहा हूँ 250 ग्राम हार्डनर। फिर से सुन लो, 250 ग्राम हार्डनर। ये मैंने 250 ग्राम हार्डनर डाल दिया। अब बारी है राइजन का। आप देख सकते हैं एपॉक्सी, राइजन, ये दो मिक्स होता है ना। तो ये मैंने 250 ये भी डालना है। 2 किलो बुरादा, 250 किलो हार्डनर, 250 किलो राइजन, ये तीनों मिक्स करना है। अब बारी है मिक्स करने का। तो मिक्सिंग आपने कम से कम 10 मिनट 15 मिनट आपने हाथ से सही तरीके से करना है मिक्सिंग। ये मशीन से भी आप कर सकते हो, लेकिन मैं अपने हाथ से दिखा रहा हूँ आप लोगों को। अगर मशीन नहीं है तो कोई मसला नहीं, आप हाथ से भी कर सकते हो। तो आप देख सकते हो ये मैं बिल्कुल हाथ से ऐसे कर रहा हूँ कि बिल्कुल कम से कम इसमें टाइम लगता है। मिक्सिंग आपने अच्छी तरह करना है, बहुत अच्छी तरह। और देख सकते हो मैंने मिक्सिंग किया है 10 मिनट तकरीबन। और अभी परमा तैयार था, मैंने परमे में ये डाल रहा हूँ। तो अभी इसमें जो सरफेक्स ऊपर है ना, बिल्कुल आपने सही तरीके से लेवल करना है, खूबसूरत तरीके से। और आप इस इंशाल्लाह 24 घंटे बाद ये टॉप रेडी होगा। इंशाल्लाह 24 घंटे बाद निकालेंगे हम इससे। पर 24 घंटे बाद हमारा टॉप बिल्कुल रेडी हो गया। अब उसे परमे से निकालेंगे और हमारा जो टॉप था वो बिल्कुल रेडी हो गया, मैंने परमे से निकाला है। अब इसके ऊपर क्लियर कोडिंग करना है। ये देख, मैंने ये थर्माफोल का भी बनाया है। इंशाल्लाह अगला वीडियो थर्माफोल का होगा और इस पे भी क्लियर कोड। अब हम क्लियर कोडिंग करेंगे। आप देख सकते हो ये राइजन हार्डनर, क्लियर राइजन हार्डनर है। तो अब इसका जो बुरादे का टॉप है ना, इसके ऊपर क्लियर कोडिंग करेंगे। आप उसको 3D भी बना सकते हो। 3D बिल्कुल नज़र भी नहीं आएगा कि ये बुरादे से बना हुआ है। मैं तो सिर्फ दिखा रहा हूँ आप लोगों को कि भाई बुरादे से भी बन सकता है। अगर मेहनत करो कुछ भी बन सकता है। मेहनत करोगे ना तो कुछ भी बन सकता है। तो मैंने आज आप लोगों को दिखाई और ये मैंने क्लियर कोडिंग इस पे किया है ना। आप 3D भी बना सकते हो। इस पे इंशाल्लाह अगला वीडियो 3D में आएगा। 3D बुरादे में इंशाल्लाह हम 3D बनाएंगे। तो सारा काम है मेहनत का। अगर आप मेहनत कर सकते हो ना तो आप दुनिया में कुछ भी कर सकते हो। मैं अभी इंशाल्लाह इसका ये सूख जाएगा इंशाल्लाह। इस पे आप देख सकते हो कि हमारा सेंटर टेबल का टॉप तैयार हो गया। बुरादे का सेंटर टेबल का टॉप। तो ये हमने बुरादे का टेबल, सेंटर टेबल का टेबल टॉप बनाया है। तो इंशाल्लाह आने वाले दिनों में इंशाल्लाह हम उसमें 3D टॉप बनाएंगे, वो भी बुरादे का 3D टॉप। ये नहीं कि ये हमने सिर्फ क्लियर दिखाया लोगों को कि बुरादे से भी बन सकता है कुछ।